बोल। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल इंडियन ब्लॉगर्स विद। तो दोस्तों आज बात करेंगे जो काव का कैटल फीड है उसके बारे में। तो दोस्तों बंद करे पहले। तो दोस्तों ये है जो काव का कैटल फीड है, उसको आज जो कपासिया खोल है, इसमें मकई चुनी है, तुअर चुनी है, जिससे गाय की सेहत काफ़ी अच्छी होगी। और इसको जो पूरा खिलाने का ब्लॉग है तो वो आज आपको दिखाएंगे दोस्तों। तो देखिए हमारे साथ इसको कैसे बोलते हैं, पानी से भिगाते हैं। तो दोस्तों देखिए ये मैंने इतना सा पानी लिया है। अब उसको 12 घंटे तक रखेंगे। आओ फ्रेंड्स, फाइनली जो मैंने आपको दिखाया था जो काऊ का कपासिया खोल है, वो देखिए 2 घंटे बाद कैसा हो गया है। तो देख सकते हैं उसको पूरा मेरे साथ। ये देखिए दोस्तों, ये जो है कपासिया खोल है और साथ में तुअर चुनी का है। इससे काऊ की सेहत ज़्यादा अच्छी होती है और दूध भी ज़्यादा निकलता है। दोस्तों देखिए कितना अच्छा डबल हो गया है, देखिए। Push me further.